एक गांव में राम नाम का किसान रहता था। वह मेहनती और दयालु था। रोज सुबह वह खेत में काम करने जाता। एक दिन उसने देखा कि खेत के किनारे एक छोटा पक्षी घायल पड़ा है। किसान ने उसे उठाया, पानी पिलाया और अपने घर ले जाकर उसकी देखभाल की। कुछ दिनों में पक्षी ठीक हो गया और फिर से उड़ने लगा। लेकिन वह किसान का एहसानमंद था, इसीलिए रोज उसके खेत में आकर हानिकारक कीड़े चुग लेता। धीरे धीरे किसान का खेत हरा भरा होने लगा और फसल पहले से भी अच्छी होने लगी। किसान और पक्षी की यह दोस्ती पूरे गांव में मिसाल बन गई। किसान ने सीखा कि दया करने से हमें भी लाभ मिलता है और पक्षी ने सीखा कि दोस्ती निभाना सबसे बड़ा गुण है।